हाय गाइस, आरिफ टेक इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। देखिए ट्रैक्टर बहुत ज़्यादा फंस गया है दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और देखिए जेसीबी से आए खींचने के लिए, इसके बहुत ज़्यादा फंस गया ट्रैक्टर के ड्राइवर की जान मरते मरते बची है दोस्तों। बहुत ज़्यादा पलटी हो गया ट्रैक्टर। देखिए क्या हाल हो रहा है इसका। देखिए ये देखिए, देख रहे हैं दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ प्लीज़ आपसे दिल से रिक्वेस्ट है, प्लीज़। उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। ये देखिए जेसीबी आया इसको निकालने के लिए। ओके गाइस, थैंक यू।